हाय, आज मैं आपको बताऊंगी कि डाबर हनी टच सिरप क्यों बाकी सिरप के कंपैरिजन में ज़्यादा अच्छा है। तो आज की इस वीडियो में हम डाबर के हनी टच सिरप के बारे में जानेंगे। डाबर हनी टच सिरप जिसको कि मैन्युफैक्चर किया है डाबर ने, यानी कि डाबर कंपनी का सिरप है। अब मैं आपको ये बताऊंगी कि हनी टच सिरप के अंदर क्या क्या होता है। वैसे तो हनी टच सिरप के अंदर बहुत सारी चीज़ें हैं। तुलसी, मुलैठी, सुंठी, बनफसा, क्रांतिकारी, वसाका, शहद, पुदीना, लेकिन जो मेन इंग्रेडिएंट हैं हनी टच सिरप के वो 5 हैं। तुलसी, मुलैठी, सुंठी, बनफसा और हनी। हनी जो कि थ्रोट इरिटेशन यानी कि गले की जलन एवं कफ खांसी में आराम देता है। दूसरा है आपका तुलसी। तुलसी जो कि एंटीटसिव है। एंटीटसिव क्या होते हैं? एंटीटसिव वो इंग्रेडिएंट होते हैं जो कि कफ सफिशिएंट होते हैं, यानी कि आपकी खांसी को दबाते हैं या फिर कम करते हैं। इसके अलावा आपका जो इसमें मुलैठी है वो सोर थ्रोट यानी कि गले की खराश में आराम देता है। सुंठी कफ में रिलीफ देता है। और जो आपका बनफसा है वो है आपका एक्सपेक्टोरेंट। एक्सपेक्टोरेंट वो होते हैं जो कि आपके म्यूकस यानी कि कफ को पतला करके आपकी छाती से बलगम के रूप में बाहर निकाल देते हैं। अब मैं आपको बताऊंगी हनी टच सिरप के डोज के बारे में। हनी टच सिरप की जो डोज है ना वो चिल्ड्रन के लिए है 5 ml यानी कि 1 चम्मच दिन में 3 से 4 बार। और जो एडल्ट के लिए है वो है 2 बड़ा चम्मच यानी कि 10 ml दिन में 3 से 4 बार। हनी टच सिरप को यूज़ करने से पहले आपको उसको अच्छे से सेक कर लेना है, यानी कि अच्छे से उसको मिला लेना है, क्योंकि जो भी सिरप या फिर टॉनिक्स आते हैं उनको यूज़ करने से पहले अच्छे से उसको सेक कर लेना है, क्योंकि जो उसके पार्टिकल्स होते हैं ना वो नीचे सेटल हो जाते हैं। तो आप जब उसको सेक कर लेंगे तो अच्छे से सब मिल जाएंगे तो अच्छा काम करेंगे। अब मैं आपको ये बताऊंगी कि हनी टच सिरप के फ़ायदे क्या क्या हैं। देखिए, हनी टच सिरप के 5 बड़े फ़ायदे हैं। पहला तो ये है कि वो हनी टच सिरप जो है वो आयुर्वेदिक फार्मूलेशन पे बेस्ड है। तो हनी टच सिरप बिना नींद और सुस्ती लाए ही खांसी में आराम दे देता है। दूसरा जो फ़ायदा है हनी टच सिरप लेने का वो ये है कि हनी टच सिरप को लेने के बाद 4 घंटे तक खांसी में रिलीफ रहता है। और जो तीसरा फ़ायदा है हनी टच सिरप को लेने का वो ये है कि दिन और रात की जो खांसी है उसमें परिवर्तन देखने को मिला है। खांसी रात में ज़्यादा आती है तो इस सिरप को लेने के बाद जो रात की खांसी है वो कम देखी गई है। बाकी सिरप में उतना अच्छा रिस्पॉन्स नहीं देखा गया है रात की खांसी में। इसके अलावा हनी टच सिरप 15 से 30 मिनट में काम करता है। और जो 5वां फ़ायदा है हनी टच सिरप को लेने का वो ये है कि हनी टच सिरप बिना किसी साइड इफ़ेक्ट के 75% तक खांसी में आराम देता है। वीडियो अगर पसंद आई है तो इसे लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। और अगर आप ये वीडियो मेरे फेसबुक पेज पे देख रहे हैं तो प्लीज़ मेरे फेसबुक पेज को फॉलो कर लीजिएगा, लाइक कर दीजिएगा।